हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सब? आए हो बच्चे होंगे। देखिए सुबह सुबह काम पे लगे हुए सब। ये देखिए, ये बाबू आ रहा है हमारा। एक बाबू पानी दे रहा है खेत पर। ये देखिए, बाकी सब लगे हुए काम पे। एकदम पूरा पानी ठीक से दिया था ना। ये आज करो पानी ठीक से ना पाई तो बहुत हो गया। ये देखिए हमारा ससुर जी और देवर जी।